तभी जैसे सिले सुपरस्टार के कला का মটন ছুয়াকু সে ছুয়াকু যা খাইব খাও गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज पिकनिक जाएंगे। आज मैं सुबह सुबह जल्दी उठ गया। अभी जा रहा हूँ फ्रेश होने के लिए। अभी हम तैयार होके जा रहे हैं गाड़ी के पास।
किसी को पीछे नहीं पड़े होते, जहाँ खड़े हो जाते हैं लाइन वही खुली।